Okay, very good morning to all of you once again. And today we will going to do problem number 2 on amalgamation of partnership firm. Let's see the question. Your question goes like this way. Following is a balance sheet of 2 firm as at 31st March 2020. Balance sheets provided. On the liability side, we have a capital balance of Prem, Anil, Jay, so Raj and Shyam. Okay, Prem and Anil is a partner in Prem and Company, whereas Raj and Shyam is a partner in Raj and Company. General reserve, creditor, bills payable. Okay, and on the asset side, we have a premises, computer, furniture, inventories, debtors, bank balance and cash balance. It was mutually agreed to amalgamate the business from 1st April 2020. The terms of amalgamation were as follows. Premises was valued at ₹10,000 and computer at ₹12,000. So there is an adjustment on premises as well as on computer. So let me put one. So adjustment number one is on premises and computer. Adjustment number two says furniture was not taken over by a new firm. So here I'm putting tick mark and point number two. ठीक है और उसके सामने मैं cross मार देता हूँ means it is not taken over by a new firm. So it will be taken over by a partners. A reserve for 5% to be created against debtors. So debtors we have to create RDD of of 5%. So we have a adjustment number three here. Then we have goodwill was valued at rupees measures Prem and Company 10,000 or Raj and Company ka kitna 15,000. So that we have to write down while calculating purchase consideration. The new firm also assume other assets and liabilities of the old firm एट बुक वैल्यू. वो कह रहा बाकी के जो असेट्स और लाइबिलिटी हमने बुक वैल्यू पे ली हुई है मीन्स इन्वेंट्री इज टेकन एट बुक वैल्यू बैंक बैलेंस कैश बैलेंस योर क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेबल ऑल आर टेकन एट बुक वैल्यू द रेशियो बिटवीन राज एंड श्याम इज 3:2. सो राज और श्याम में कितना रेशियो बेटा 3:2. ठीक है राज का 3 है और श्याम का 2 है वेर एज there is no profit sharing ratio between Anil and Prem is given, so they are equal partner. ठीक है new profit sharing ratio is not given, so this is a method of fluctuating capital method where whatever amount which is you know left out on the debit side of a partner's capital account will be carried forward to the balance sheet as it is. So problem is clear to all of you. Shall we move to the worksheet? Yes sir. Okay. So this is a worksheet. Let me increase the size of my worksheet so that you can able to see very clearly those who are operating with the help of mobile phone. Now, can you able to see? Yes, sir. So, my first part of calculation is calculation of purchase consideration. So let me see how many assets I have. I have premises, computer, premises. Then I have computer, ठीक है computers. Then I have furniture, but furniture is not taken by a new firm, so I will not going to write furniture. I will going to write inventory and debtors. Inventory, debtors. Then I have a bank. Sorry, bank balance, bank and कैश. ठीक है इसके अलावा मुझे एक चीज और चाहिए. क्या चाहिए पता है? गुडविल. सो कैश विल बी टेकन हियर एंड वन मोर थिंग व्हिच इज देयर इन एडजस्टमेंट नंबर 4 इज गुडविल. ठीक है सो लेट वंस अगेन क्रॉस वेरीफाई वेदर वी हैव टेकन ऑल द असेट्स प्रीमाइसेस कंप्यूटर फर्नीचर इन्वेंटरी. फर्नीचर इज नॉट टेकन. इन्वेंटरी डेटर्स बैंक कैश बैलेंस एंड goodwill which is given in adjustment number 4. Okay, now let's see one by one. When we talk about premises, the new price of premises given as rupees 10,000
ठीक है, प्रेम एंड कंपनी के पास नहीं है, सो फॉर प्रेम एंड कंपनी वी विल गोइंग टू पुट डैश एंड हियर इट विल बी हाउ मच 10,000. कमिंग टू कंप्यूटर्स, फॉर कंप्यूटर्स द न्यू वैल्यू इज गिवन 12,000. न्यू वैल्यू इज गिवन हाउ मच 12,000 विच इज देयर ओनली इन प्रेम एंड कंपनी, सो इट कैन कम 12,000 हियर डैश. ओके, now my adjustment number 1 is over. Adjustment number says furniture was not taken over by a new firm. Yes, we have not taken. ठीक है, my adjustment number 3 says reserve at 5% to be created against debtors. उससे पहले inventory है, तो inventory का value हम as it is लिख देंगे 9,000 and 8,000. ठीक है, पहले मैं इसको ठीक कर देता हूं. ओके, नाउ कमिंग टू डेटर्स, डेटर्स पे लिखा 5%, सो वैल्यू ऑफ प्रेम एंड कंपनी के डेटर का क्या वैल्यू बेटा 6,000, सो कैलकुलेट 5% ऑफ 6,000 कम्स टू 300. ओके, so the new value is 5,700. For Raj and Company, it is 14,000 का 5% कितना होता है 700, if I'm not wrong. Yes sir. So 13,300. Okay. Bank and cash balance will be written as it is 4,000. Okay. Then cash balance is also the same way we will going to write. Kitna amount hai dekhiye zara, 1,000, 2,000, so 1,000 and 2,000. My adjustment number 4 talks about, so my adjustment number 3 is also over. Adjustment number 4 talks about goodwill value of Prem and Company 10,000, aur Raja ka kitna hai, Raj ka kitna hai 15,000. So here value of goodwill is 10,000 for Prem and 15,000 for Raj and Company. So here we got a total of assets which is denoted by A. Now we have to write down about liabilities. Liabilities mein dekhiye, we have only two liabilities, creditors and bills payable, and here we have to take as per the book value. Creditors, and we have bills payable. Okay, creditors ka value hai 5,000 and 4,000, and bills payable we have value 5,000 and 3,000. So total of liability is denoted by B. So we got 10,000 for Prem and Company and 7,000 for Raj and Company. Therefore, my purchase consideration equals to A, that is total asset, minus B, that is total external liability, comes to 29,700 for Prem and Company and 45,300 for Raj and Company. Now coming to realization account. I hope purchase consideration is clear to all of you. Now coming to realization account. For realization, we always write to sundry assets on the debit side for the amount which will going to realize. Iske liye we will going to write down the book value 33,000. Abhi 33,000 se furniture bhi aa gaya and 40,000. Theek hai. Whereas on the liability side, by sundry we have book value of liability, external liability 10,000 and 7,000. ठीक है, ये आ गया. And now we will going to write down the difference of assets at market value,
माइनस एक्सटर्नल लाइबिलिटी, दोनों को नेट इफेक्ट कितना है बेटा, दैट नेट इफेक्ट विल बी रिटर्न एज बाय न्यू फर्म अकाउंट, ठीक है, प्रेम का था 29,700 और राज का था 45,300, ओके। नाउ अपार्ट फ्रॉम दैट दिस एडजस्टमेंट इज ऑल्सो ओवर, दिस एडजस्टमेंट इज ऑल्सो ओवर बिकॉज वी हैव टेकन ऑल द असेट्स एंड लायबिलिटी एट बुक वैल्यू, ठीक है। ये राज का और श्याम का ये रेशियो हमने लिख दिया यहाँ पर, सो दिस इज ऑल्सो क्लियर, ठीक है। सो ऑल एडजस्टमेंट आर ओवर, ओनली थिंग इज दैट वी हैव टू सी फर्नीचर इज नॉट टेकन ओवर बाय अ न्यू फर्म, तो फर्नीचर कौन लेके जाएगा बेटा, पार्टनर्स एट बुक वैल्यू, ठीक है। तो यहां पर हम लिखेंगे बाय पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, इसका बाइफरकेशन बाद में देंगे, पहले हम प्रेम एंड कंपनी का कितना था बेटा 5,000 और इसका कितना था बेटा 7,000, इफ यू वॉन्ट यू कैन राइट इन द ब्रैकेट फर्नीचर, फर्नीचर का स्पेलिंग मैंने गलत लिख दिया है, फर्नीचर, ठीक है। नाउ नथिंग इज लेफ्ट आउट, सो व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू फाइंड आउट अ टोटल रियलाइजेशन प्रॉफिट बिकॉज माय क्रेडिट साइड इज हैवियर देन माय डेबिट साइड, सो व्हेनेवर योर क्रेडिट साइड इज हैवी इट इज कॉल्ड एज प्रॉफिट। तो यहां पर मैं लिखूंगा टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। हमारे पास जो जो पार्टनर है सबका लिख देंगे हम, हमारे पार्टनर थे प्रेम, अनिल, राज एंड श्याम, ठीक है। नाउ लुक एट हियर, द प्रॉफिट ऑफ प्रेम, यहां पर मैं डैश डाल देता हूं बिकॉज यहां पर डैश, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी नो कितना प्रॉफिट आया, 44,700 minus 33,000, so I got 11,700 divide equally, ठीक है। तो जब हम divide equally करेंगे तो कितना आएगा बेटा, divide by 2, so it comes 5,850, ठीक है। उसी तरह यहां पर ही मेरा कितना आया 5,850, सो दिस इज अ टोटल ऑफ, ये बाइफरकेशन हो गया प्रेम और अनिल का, ये साइड में देखिए इनका कितना हुआ बेटा 19,300, कैलकुलेशन, ठीक है। अभी इनका देखिए, दे आर शेयरिंग प्रॉफिट एंड लॉस इन द रेशियो ऑफ 3:2, ठीक है। तो आपको डिवाइड करना है इसको कितने से बेटा, यहाँ पे मैं रफ कैलकुलेशन कर लेता हूँ, 19,300 डिवाइड बाय 5, सो आई गॉट दिस पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है। तो राज का कितना आएगा बेटा, दिस पर्टिकुलर अमाउंट मल्टीप्लाई बाय 11,580, ओके। तो यहाँ पे इसका आएगा 11,580, ठीक है। 7,720, ठीक है, इज इट करेक्ट, ओके। ये दोनों अमाउंट को मैं बोल्ड कर देता हूं तो आपको पता लगेगा कि प्रॉफिट इतना हुआ,
अप टू हियर एवरीथिंग इज क्लियर? यहाँ पर हमको इक्वली डिवाइड किया और यहाँ पर हमने किसमें डिवाइड किया? एज पर देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. सो आर रियलाइजेशन अकाउंट ऑल्सो गॉट ओवर. इफ एनीबडी हैव एनी प्रॉब्लम अप टू हियर प्लीज लेट मी नो, अदरवाइज वी विल मूव टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट. सर डिवाइड कैसे किया 7 से? इसकी बात कर रहे हो? 7 से डिवाइड नहीं किया बेटा, 5 से डिवाइड कैसे किया? लेट्स सी द प्रॉफिट शेयरिंग बिटवीन श्याम एंड श्याम, और इसमें कितना बेटा 3:2, यानी टोटल कितना रेशियो हो गया 5 का. ठीक है, दैट इज व्हाई व्हाट आई हैव डन. देखिए यहां पर मैंने ऊपर लिखा हुआ है कि 19,300 डिवाइड बाय 5. ऊपर देखिए, ऊपर दिख रहा है इधर, डिवाइड बाय 5. सो आई गॉट 3,860. दिस इज टू बी मल्टीप्लाइड बाय 3. ठीक है, इसको मैंने क्या किया, 3 से मल्टीप्लाई किया फॉर राज और मल्टीप्लाई बाय 2 फॉर श्याम. आई होप योर डाउट इज क्लियर. यस सर, अलग अलग कॉलम है दोनों का. ठीक है, तो मैंने यहाँ पे क्या किया बेटा, आउटर कॉलम में एक ही लिखा हुआ है, अंदर मैंने उसको बाइफरकेशन कर दिया है. ठीक है, मैं बाहर भी बाइफरकेशन कर सकता था, लेकिन प्रॉब्लम क्या होती थी कि आपको समझने में दिक्कत होती थी. यहाँ पे आपको सीधा समझ में आया कि 7 प्रेम एंड कंपनी को रियलाइजेशन प्रॉफिट कितना हुआ, 11,700 और उसको 19,300 व्हिच इज डिवाइडेड अमंग्स द पार्टनर्स. यस सर. ठीक है, अब आप चलिए पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट पे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल गोइंग टू राइट बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन. ठीक है, वैल्यू हमको मिलेगा यहां से बैलेंस शीट से 11,500 और यहां पर है 18,000 and 12,000. ठीक है, इसके अलावा अपने पास एक और चीज है, बाय जनरल रिजर्व. ठीक है, देखिए, अच्छा राज और अनिल के पास कुछ नहीं है, दे डोंट हैव एनी जनरल रिजर्व. सो हियर इट विल बी डैश एंड डैश. ठीक है, इनके पास कुछ नहीं है, सो हियर वी पुटेड अ डैश. ठीक है, अब आगे देखिए, यहां पर वी हैव 3000 जनरल रिजर्व. दिस 3000 डिवाइडेड बाय 5, ठीक है, कम्स टू 600. सो 600 मल्टीप्लाई बाय 3 कम्स टू 1800 एंड 1200. ठीक है, अप टू नाउ एवरीथिंग इज क्लियर? यस सर. अब देखो जरा बैलेंस शीट में और कुछ चीज बाकी रहेगा जो पार्टनर्स कैपिटल में जाएगा. हमने ये दो चीजें डाल दी पार्टनर्स कैपिटल में. ठीक है, कैपिटल बैलेंस एंड द जनरल रिजर्व. क्रेडिटर और बिल्स पेबल वी हैव ऑलरेडी टेकन परचेस कंसिडरेशन एंड ऑल दिस आइटम अगेन वी हैव टेकन इनटू परचेस कंसिडरेशन. ठीक है, अभी एक चीज रह गया, फर्नीचर विच इज टेकन ओवर बाय अ पार्टनर्स. ठीक है, तो फर्नीचर जब ले गए तो उसकी एंट्री ये साइड में आती बेटा, यहाँ पे मैं लिखूंगा टू रियलाइजेशन अकाउंट और ब्रैकेट में आएगा फर्नीचर. ठीक है, अब फर्नीचर प्रेम एंड कंपनी में कितना फर्नीचर था? देखिए बेटा, प्रेम एंड कंपनी का फर्नीचर था 5000 का. सो दिस 5000 डिवाइडेड अमंग्स बोथ द पार्टनर इक्वली. ठीक है, सो 2500 और 2500. ठीक है, प्रेम एंड कंपनी में जो 5000 का फर्नीचर था विच इज नॉट टेकन ओवर बाय ए न्यू फर्म, तो पार्टनर्स ले जाएंगे आपस में, तो दोनों का पार्टनरशिप का रेशियो गया इक्वल. सो दे हैव टेकन 2500 2500, वेयर एज राज एंड कंपनी दे हैव अ रेशियो ऑफ 3:2. सो 7000 डिवाइड बाय 5 कम्स टू 1400. सो 1400 मल्टीप्लाई बाय 3 कम्स टू 4200 2800. I hope this point is clear to all of you. Yes, sir. Okay. अभी देखिए और क्या चीज रह गया है. The only thing is that profit is to be transferred to partners capital account. ठीक है, profit रह गया हमारा.
So here we will write by realization account within a bracket. I will going to write profit. Okay, 5,850. Here it will be 11,000. Kitna tha 11,000? 11,580 and 7,720. Itna hi tha na? Yes. So yes, we are correct. ठीक है, एक बार क्रॉस वेरिफिकेशन करते दोनों को मिला के 19,800. ठीक है, दिस मच फॉर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट. नाउ वी विल गोइंग टू मेक अ बैलेंस, फाइंड आउट अ बैलेंस दैट टू बी कैरी फॉरवर्ड टू द बैलेंस शीट. सो हियर आई विल राइट बाय बैलेंस सीडी कैरीड डाउन. यहां पे देखिए कितना टोटल बेटा, 17,000 माइनस 2,500. सो हियर 14,850. ठीक है, और यहां पर भी 14,850 आएगा. एंड हियर इट विल बी 31,000 माइनस 27,180 आया. यस सर. यहां पर आ गया 20,000 माइनस 2,800. सो हियर वी गॉट 18,120. सो दिस इज अ बैलेंस दैट इज टू बी कैरी फॉरवर्ड टू द बैलेंस शीट. ठीक है, अब हम नीचे बैलेंस शीट की तरफ आते हैं. ठीक है, इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूं ताकि मुझे यहाँ का बैलेंस दिख जाए पार्टनर्स का. यस, मुझे दिखने लगा अभी थोड़ा बहुत. ठीक है, so first of all I will going to write capital, under capital. Now in a new form का नाम हमको पता नहीं है. new form का नाम पता है क्या हमको? नहीं. new form का नाम पता नहीं है. so we will going to remove this name. ठीक है, so capital. now in a new form there are total 4 partners. कौन से 4 partner बेटा? प्रेम, अनिल, राज एंड श्याम. राज एंड श्याम, इनके बैलेंस कितने हैं? देखिए यहाँ पे इंटरनल कॉलम में हम लिखेंगे 14,850 और यहाँ पे कितना है 20, थोड़ा सा स्कोर कर लेते हैं यहाँ पर 27,180 और फाइनली वी हैव 18,120. ठीक है, सो इन द आउटर कॉलम द टोटल विल बी, इसको हम यहां पर ले लेंगे, गड़बड़ कर दिया हमने यहां पर लेकर, इसको ऐसा करना चाहिए था. टोटल विल बी 75,000. Along with that, we also have a 2 liability with us. यहाँ पे देखिए लिखा हुआ, दो creditor और bills payable. So creditors and we have bills payable. Let make a total of it. कितना आ रहा है? 9,000 और इसका है 8,000. So total is 92,000. ठीक है, कमिंग टू द असेट साइड, सबसे पहले हम लिखेंगे गुडविल, जो हमने दिया था गुड विल. ठीक है, गुडविल कितना है दोनों का मिलाकर? हम थोड़ा सा ऊपर चलेंगे सो दैट वी कैन एबल टू सी. गुडविल इज 25,000. ठीक है, नाउ वी हैव अ आइटम. फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम आइटम को एज इट इज कॉपी कर लेंगे सो दैट देयर विल नॉट बी एनी
ठीक है, इसको एज इट इज कॉपी करेंगे हम यहां तक, ठीक है। अब हम टोटल लिखते जाएंगे, प्रीमाइसेस 10,000, कंप्यूटर 12,000, सो 10,000 कंप्यूटर कितना था 12,000, ठीक है। इसके बाद में हमारे पास था इन्वेंटरी, इन्वेंटरी इज 9 + 8 17,000। डेटर्स वी हैव, लुक एट हियर, डेटर्स वी हैव टोटल 5,700 और 13,300 कम्स टू 19,000, इट कम्स टू 19,000, ठीक है। बैंक हमारे पास कितना है 6,000, एंड कैश वी हैव 3,000. लेट्स सी वेदर आर बैलेंस शीट गॉट टैली और नॉट, या इट्स गॉट टैली, ठीक है, और टैली होना भी चाहिए, और टैली होना भी चाहिए। आई होप प्रॉब्लम इज वेरी क्लियर एंड यू पीपल हैव अंडरस्टूड इट। अगर अभी तक किसी को कुछ समझ में नहीं आया तो यू कैन आस्क मी, क्योंकि डे बाय डे हम थोड़ा सा लेवल बढ़ाते जाएंगे प्रॉब्लम्स के हमारे। Shall I show you the entire problem once again? First of all, we have calculated purchase consideration. सबसे पहले हमने purchase consideration find out किया, ठीक है? यहाँ पर हमने assets लिए at market value, ये market value है, ठीक है? This is called as total asset at market value, which is denoted by A minus liability at market value. So we got purchase consideration A minus B, that is asset minus external liability, and after that we made a realization expenses. And realization account, from realization account we got realization profit of 11,700 of Prem and Company and 19,300 for Raj and Company. After that we went to partners capital account, there we have written balance, carry forward, general reserve, realization profit on the credit side, and on the debit side we have written furniture which is taken over by a partners which was not taken by a new firm, okay, in their profit sharing ratio. And ultimately, we came to amalgamation for balance sheet of amalgamated firm. And here we got our balance tally.